नमस्कार किसान भाइयों, आप देख सकते हो ये आइसर 333 है और इस पर मोहित वर्कशॉप पे बम्पर लगा है। और ये पूरा बम्पर हम नहीं लगाया है, कंपनी वाले पे नहीं लगा हुआ है। देख सकते हो लुक वाइज कितना खूबसूरत लग रहा है। ये ट्रैक्टर जो है जलीलपुर ब्लॉक लदीपुरा का है, गांव लदीपुरा का। कैसा बम्पर लग रहा है भाई? बम्पर बढ़िया लग रहा है। देख सकते हो कितने खूबसूरती के साथ लगाया है। किस प्रकार की सेटिंग दी गई है टक्कर पे भी। ये देख सकते हो पूरा मजबूत बम्पर है, कैसे भी किसी प्रकार से कहीं भी मार सकते हो। सभी काम मोहित वर्कशॉप पे चल रहा है।